बरसात के मौसम में सबसे ज़्यादा होने वाली 5 बीमारियाँ। पहली है सर्दी, खांसी या अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन यानी यूआरटीआई। बारिश में ये सबसे ज़्यादा होने वाली बीमारी है। बारिश के मौसम में मच्छरों की संख्या काफ़ी बढ़ जाती है, इसके वजह से काफ़ी बीमारियाँ होती है। तो दूसरा है मलेरिया, ये मच्छरों से होता है। तीसरा डेंगू, ये भी मच्छरों से होता है। चौथा है चिकनगुनिया, ये भी मच्छरों से होने वाली बीमारी है। और पांचवी बीमारी है टाइफॉइड, ये दूषित खाने और दूषित पानी के वजह से होती है। तो अगले वीडियोस में हम इनमें से हर बीमारी के बारे में डिटेल्स में जानेंगे।